Students, after studying the various theories of profit, it is very important to understand the nature of profit. To understand it, let us take the definition of Professor F. H. Knight. He says, perhaps no term or concept in economic discussion is used with a more bewildering variety of well established meaning than profit. According to him, प्रॉफिट के अलावा कोई और इकोनॉमिक डिस्कशन का ऐसा कॉन्सेप्ट नहीं है जिसके वैरायटी ऑफ वेल एस्टेब्लिश्ड मीनिंग हैं. इसका मतलब हम समझ सकते हैं कि प्रॉफिट को अलग अलग इकोनॉमिस्ट ने अलग अलग पॉइंट ऑफ व्यू के अकॉर्डिंग एक्सप्लेन किया है. उनके अकॉर्डिंग प्रॉफिट की नेचर डिफरेंट है. नेक्स्ट इज प्रोफेसर टॉसिंग said profit is a mixed and vexed income. वो क्या कहते हैं कि प्रॉफिट क्या है, कौन सी इनकम है, वो मिक्स्ड है, वेक्स्ड है. उसके बारे में एग्जैक्टली नहीं बताया जा सकता कि प्रॉफिट कौन सी इनकम को प्रॉफिट कहा जाएगा. अब अलग अलग इकोनॉमिस्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से हम देख लेते हैं कि वो प्रॉफिट को कैसे डिफाइन करते हैं. क्लासिकल इकोनॉमिस्ट वो एंटरप्रेन्योर और कैपिटलिस्ट के बीच में कोई डिफरेंस नहीं मानते हैं, और वो मानते हैं कि अगर एक एंटरप्रेन्योर को उसने अपनी इन्वेस्टमेंट की है तो उसके बदले उसको उसका रिवार्ड मिनिमम जो रिवार्ड है वो मिलना चाहिए. मार्शल कहते हैं प्रॉफिट इज़ द मिनिमम पेमेंट which must be paid to the entrepreneur to keep a given amount of capital invested in the business. कि एक एंटरप्रेन्योर बिजनेस में अपनी कैपिटल का इन्वेस्टमेंट तभी करेगा जब उसको मिनिमम पेमेंट इन द फॉर्म ऑफ प्रॉफिट मिल रही है. वो कहते हैं कि लॉन्ग रन में नॉर्मल प्रॉफिट्स मिलेंगे, बट यहाँ हम मार्शल को क्रिटिसाइज़ कर सकते हैं कि वो इस रीज़न को एक्सप्लेन नहीं कर पाते कि लॉन्ग रन में भी क्यों एबनॉर्मल प्रॉफिट्स मिलते हैं. क्लासिकल इकोनॉमिस्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से है जब वो एंटरप्रेन्योर एंड कैपिटलिस्ट में डिफरेंस नहीं मानते हैं, और वो कहते हैं कि कोई एंटरप्रेन्योर इन्वेस्टमेंट तभी करेगा अगर उसको उसके बदले में मिनिमम पेमेंट्स मिल रही हैं. नेक्स्ट इज़ प्रोफेसर हाउले की हमने रिस्क थ्योरी करी है. उनके अकॉर्डिंग जो रिस्क टेकिंग एबिलिटी है, जितना ज़्यादा रिस्क होगा उतने ही एंटरप्रेन्योर्स को प्रॉफिट मिलेंगे. लेकिन इनको भी नाइट ने क्रिटिसाइज़ किया था कि सभी रिस्क के बदले में रिवार्ड नहीं मिलता, बल्कि उन रिस्क के बदले में मिलता है जो अनइंश्योरेबल हैं, जो अनफोरसीन हैं, उनके बदले में मिलता है. वो कहते हैं कि एक एक्सक्लूसिव कारण नहीं है रिस्क प्रॉफिट जनरेट होने का, वो बहुत सारे कारणों में से एक कारण हो सकता है. प्रोफेसर हाउले की रिस्क थ्योरी है, उन्होंने बताया कि रिस्क की वजह से प्रॉफिट मिलते हैं. नेक्स्ट इज प्रोफेसर वालकर. प्रोफेसर वालकर क्या डिफाइन करते हैं कि प्रॉफिट की नेचर रेंट के जैसी है. रेंट की थ्योरी अभी हम पढ़ेंगे कि रेंट क्या होता है. उनके अभी हम इतना मीनिंग समझ लेते हैं कि जो सुपीरियर एंटरप्रेन्योर हैं और जो मार्जिनल एंटरप्रेन्योर हैं, जो ज़्यादा काबिल एंटरप्रेन्योर हैं और जो एवरेज एंटरप्रेन्योर हैं, उनकी काबिलियत की डिफरेंस की वजह से ही जैसे रेंट होता है, जो सुपीरियर लैंड है और इन्फीरियर जो लैंड है उसमें जो डिफरेंस होता है उनकी प्रोडक्टिविटी में, वो हमारा रेंट कहलाता है. इसी तरीके से वो क्या कहते हैं, प्रॉफिट की नेचर भी रेंट के जैसी है. जो ज़्यादा बेहतर सुपीरियर एंटरप्रेन्योर हैं और जो मार्जिनल एंटरप्रेन्योर हैं, उनकी काबिलियत की डिफरेंस की वजह से, जो उनका डिफरेंस है काबिलियत का, उसकी वजह से ही प्रॉफिट अराइज होते हैं. बट दिस आर्ग्यूमेंट इज़ ऑल्सो नॉट वैलिड. ये भी वैलिड नहीं है. शेयर होल्डर्स ऑफ जॉइंट स्टॉक कंपनीज गेट प्रॉफिट विदाउट शोइंग देयर एबिलिटी. ये हम बात कर चुके हैं कि जो जॉइंट स्टॉक कंपनी है उसमें एंटरप्रेन्योर अलग हैं और जो शेयर होल्डर्स हैं जिनको प्रॉफिट मिल रहा है वो अलग हैं. तो यहाँ ये उनका जो रेंट वाला जो कॉन्सेप्ट है वो काम नहीं करेगा, क्योंकि
काबिलियत में डिफरेंस कहीं और है और प्रॉफिट किन्हीं और लोगों को मिल रहा है। नेक्स्ट हम देखते हैं प्रोफेसर टॉसिंग। प्रोफेसर टॉसिंग कहते हैं कि प्रॉफिट की नेचर वेजेस के जैसी है, जैसे बाकी फैक्टर ऑफ लेबर को उसकी जो कंट्रीब्यूशन है उसके बदले में वेजेस मिलते हैं, उसी प्रकार से जो एंटरप्रेन्योर्स का जो कंट्रीब्यूशन है उसके बदले में उसको प्रॉफिट मिलते हैं। लेकिन ये भी हम टोटली इसके साथ भी एग्री नहीं कर सकते, क्योंकि वेज कभी भी ज़ीरो नहीं हो सकती जबकि प्रॉफिट ज़ीरो होता है। प्रोफेसर नाइट की जो अनसर्टेनिटी बियरिंग थ्योरी है, प्रोफेसर नाइट, क्लार्क और प्रोफेसर शुम्पीटर, इन तीनों की बातों में एक चीज़ कॉमन ये है कि वो आपस में इंटर रिलेटेड हैं। क्लार्क डायनामिज्म की बात कर रहे हैं, शुम्पीटर इनोवेशन की बात कर रहे हैं, प्रोफेसर नाइट अनसर्टेनिटी की बात कर रहे हैं। और इन तीनों को अगर एक साथ देखा जाए, अनसर्टेनिटी एंड इनोवेशंस आर ड्यू टू डायनामिज्म। अनसर्टेनिटी और जो इनोवेशन है वो डायनामिक कंडीशंस की वजह से है, एंड डायनामिज्म इज ड्यू टू अनसर्टेनिटी एंड इनोवेशन। और डायनामिज्म किसकी वजह से है? अनसर्टेनिटी और इनोवेशंस की वजह से चेंज होते रहते हैं, तो ये आपस में एक दूसरे पर निर्भर करते हैं। अनसर्टेनिटी की वजह से डायनामिज्म है, डायनामिज्म की वजह से अनसर्टेनिटी और इनोवेशंस हैं। नेक्स्ट जो कैटेगरी है इकोनॉमिस्ट की, वो सोशलिस्ट इकोनॉमिस्ट हैं। जैसे हम कार्ल मार्क्स और हॉब्सन का अभी हमने लास्ट पेज पे पढ़ा, तो इनको हम देख सकते हैं कि जो एंटरप्रेन्योर है वो एक्सप्लॉयटेशन के थ्रू प्रॉफिट अर्न करता है। उनके अकॉर्डिंग प्रॉफिट क्या है? अनअर्न्ड सरप्लस है। कार्ल मार्क्स भी कहते हैं और हॉब्सन भी क्या कहते हैं कि वो जो लेबर क्लास है उसका एक्सप्लॉयटेशन करके एंटरप्रेन्योर प्रॉफिट अर्न करते हैं। तो ये सभी पॉइंट ऑफ व्यू हमने देखे। हमने क्लासिकल इकोनॉमिस्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से प्रॉफिट के कॉन्सेप्ट का नेचर समझा, प्रोफेसर हावले की रिस्क थ्योरी, प्रोफेसर वाल्कर उसकी नेचर, प्रॉफिट की नेचर को रेंट से कंपेयर कर रहे हैं, प्रोफेसर टॉसिंग वेजेस से कंपेयर कर रहे हैं, नाइट, शुम्पीटर एंड क्लार्क के जो व्यूज़ हमने डिस्कस करे, और लास्ट वन इज सोशलिस्ट इकोनॉमिस्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से, जिसमें कार्ल मार्क्स एंड हॉब्सन का हम नाम कोट कर सकते हैं, उनके अकॉर्डिंग या प्रॉफिट अर्न। स्टूडेंट्स, नेक्स्ट जो टॉपिक है जस्टिफिकेशन ऑफ प्रॉफिट, ये हमें अलग अलग इकोनॉमीज़ के पॉइंट ऑफ व्यू से प्रॉफिट की इम्पोर्टेंस को बता रहे हैं, या आप डिटेल में आप रीड करेंगे। मैं ब्रीफ में आपको बता रही हूँ कि जो कैपिटलिस्ट इकोनॉमी होती है, जो प्रॉफिट के मोटिव से, सेल्फ इंटरेस्ट के मोटिव से सभी लोग अपना काम करते हैं, अपना बेस्ट परफॉर्म करते हैं, वहाँ पे कैपिटलिस्ट इकोनॉमी होती है। गवर्नमेंट की इंटरफेरेंस नहीं होती है, मार्केट मैकेनिज़्म होता है, डिमांड एंड सप्लाई अपना काम करती हैं। तो वहाँ पे प्रॉफिट एक इंड्यूसमेंट है, इंडिविजुअल जो इन्वेस्टर है उसके लिए एक इंड्यूसमेंट, उसके लिए एक प्रेरणा का काम करता है। वो उन जो कैपिटलिस्ट इकोनॉमी है वहाँ पे जो प्रॉफिट है वो जस्टिफाइड है, क्योंकि प्रॉफिट जो है एक रिवार्ड है एंटरप्रेन्योर को उसकी मेहनत के लिए, उसकी काबिलियत के लिए, उसकी मैनेजमेंट एबिलिटीज़ के लिए, उसकी कोऑर्डिनेशन एबिलिटीज़ के लिए, इनोवेशंस के लिए, रिस्क, अनसर्टेनिटी, डायनामिज्म, इन सभी चीज़ों जो हम पढ़ चुके हैं उनका रिवार्ड है। और अगर एंटरप्रेन्योर को प्रॉफिट्स नहीं मिलेंगे तो वो इन्वेस्टमेंट नहीं करेगा, इन्वेस्टमेंट नहीं करेगा तो इनकम और एम्प्लॉयमेंट पे इफ़ेक्ट पड़ेगा। तो हम कह सकते हैं कि कैपिटलिस्ट इकोनॉमी में जो प्रॉफिट का जो नेचर है उसको हम नेक्स्ट है सोशलिस्ट इकोनॉमिस्ट। सोशलिस्ट इकोनॉमिस्ट में हमने कार्ल मार्क्स और हॉब्सन को के व्यूज़ देखे। वो क्या कहते हैं कि प्रॉफिट क्या है? अनअर्न्ड इनकम है, वो ऐसी इनकम है जो एक्सप्लॉयटेशन के थ्रू जनरेट की जाती है और प्राप्त की जाती है। तो अगर इस पॉइंट ऑफ व्यू से किसी इन्वेस्टर को, एंटरप्रेन्योर को प्रॉफिट मिल रहे हैं तो वो क्या कहलाएंगे? वो अनजस्टिफाइड हैं और वो अनअर्न्ड इनकम है। वो सोशलिस्ट इकोनॉमिस्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से अनजस्टिफाइड हैं, वो सही नहीं है। सोशलिस्ट इकोनॉमी भी हो सकती है, सोशलिस्ट इकोनॉमी जिसमें स्टेट सभी रोल परफॉर्म कर रही है। अगर
सोशलिस्ट इकोनॉमी में अगर प्रॉफिट्स मिल रहे हैं तो उन प्रॉफिट का इकोनॉमिक वेलफेयर के लिए, लोगों के कल्याण के लिए यूज़ हो सकता है। ये व्यूज़ हम पढ़ रहे हैं। पहले हमने देखा कैपिटलिस्ट इकोनॉमी के बारे में क्या है, उसमें प्रॉफिट को कैसे कंसिडर करते हैं, सोशलिस्ट इकोनॉमी में कैसे कंसिडर करते हैं, सोशलिस्ट इकोनॉमिस्ट उसको कैसे देखते हैं। फिर हम देख सकते हैं कि अंडर डेवलप्ड इकोनॉमी में प्रॉफिट की क्या इंपॉर्टेंस है। अंडर डेवलप्ड इकोनॉमी में सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है इन्वेस्टमेंट की। इन्वेस्टमेंट के लिए सेविंग्स चाहिए। सेविंग्स कब होंगी? जब प्रॉफिट्स होंगे, इनकम होगी, तो उसी के बेसिस पे नई इन्वेस्टमेंट हो सकती है। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से एंटरप्रेन्योर्स में एक पॉजिटिविज्म का एनवायरनमेंट लाने के लिए प्रॉफिट्स बहुत ही इम्पॉर्टेंट हैं। प्रॉफिट्स का जो कुछ शेयर है वो दोबारा से इन्वेस्ट होगा और इकोनॉमी में ग्रोथ होगी। इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि अंडर डेवलप्ड इकोनॉमीज़ में प्रॉफिट की इम्पोर्टेंस ज़्यादा है। अंडर डेवलप्ड इकोनॉमीज़ में प्रॉफिट समय के अनुसार बढ़ते रहते हैं, जबकि कैपिटलिस्ट इकोनॉमी में प्रॉफिट्स लगातार घटते रहते हैं लेकिन ज़ीरो नहीं होते, क्योंकि प्रॉफिट ज़ीरो हो जाएंगे तो एक तरीके से स्टॉप हो जाएगा इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ का, नई इन्वेस्टमेंट नहीं होगी और इन्वेस्टमेंट, एम्प्लॉयमेंट, इनकम कुछ भी नहीं होगा। तो इस प्रकार से हम देख सकते हैं कि प्रॉफिट के बारे में अलग अलग इकोनॉमीज़ के पॉइंट ऑफ व्यू से हम उसको कैसे एक्सप्लेन कर सकते हैं। नेक्स्ट जो है प्रॉफिट इन सोशलिस्ट इकोनॉमी एंड प्रॉफिट पॉलिसी, ये दो कॉन्सेप्ट आप खुद पढ़ेंगे करेंगे। उसके बाद मैं नेक्स्ट वीडियो में स्टार्ट करूँगी एम्स ऑफ प्रॉफिट पॉलिसी।